हेलो मम्मी। हाँ बेटा। मम्मी कह रहे कि आटा गूंद दे, पर मुझे तो गूंदना ही नहीं आता। अच्छा घबरा मत, जैसा मैं कह रही हूँ वैसा करती जा। हाँ ठीक है मम्मी। सबसे पहले थोड़ा सा आटा डाल। कहाँ? अरे तेरे सिर पे, इतना ही नहीं पता तुझे? अरे बोला था कुछ सीख ले। नहीं नहीं पता, पता है मम्मी। डाल दिया डाल दिया। अब थोड़ा पानी डाल। कहाँ? हे भगवान, उस आटे के अंदर। हाँ। अब इस पानी और आटे को मिक्स कर। ठीक है। अब देख इसे गीला लग रहा है या सूखा? गीला गीला लग रहा है मम्मी। तो ऐसा कर, इसमें थोड़ा सूखा आटा और डाल दे।